बहुत मन कर रहा है उसे छूने का ए खुदा। बहुत मन कर रहा है उसे छूने का ए खुदा। हो सके तो कुछ पल के लिए मुझे हवा बना दो। हो सके तो कुछ पल के लिए मुझे हवा बना दो। हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए बबलू नेम की शायरी लेकर आए हैं। अगर शायरी का एक भी लाइन आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।